एक समय था जब जमीन पर एक दरिंदा राज करता था और अब वो वापस लौट आया है। डायरेवोल्फ, शेर से बड़ा, भेदिए से ज्यादा खतरनाक। लेकिन यह शिकारी अचानक क्यों गया? डीएनए रिसर्च कहता है यह मॉडर्न वोल्फ से बिल्कुल अलग था, अपने ही खानदान का आखिरी था, पर अब साइंस ने इसे फिर से जिंदा किया है। जेनेटिक इंजीनियरिंग ने किया एक असंभव को संभव। आज ये फिर से दुनिया में कदम रख रहा है। सुना उसका आखिरी नहीं, अगला रोअर।